देखो बच्चों, ये क्या हो गया। ओ नाउ, देखो ये तो कार है, ये ट्रक को उठा लिया, ओ इधर ऑटो को उठा लिया। क्यों भाई, ऐसा क्यों हुआ? अरे देखो यहाँ क्या हुआ भाई, इससे पूछते हैं इनसे क्या हुआ। एक्सीडेंट, अरे एक्सीडेंट हो गया। चलो देखते हैं एक्सीडेंट कैसा हुआ, कहाँ हुआ। अरे वाह, ये तो स्पाइडरमैन। अरे ये दो इधर से मार दिया गाड़ी वाला। ओ ना, ये गलत बात है। चलो अगला देखते हैं इधर क्या है। अरे इधर से देखो जेसीबी भी मार दिया। क्यों भाई, ओ ये ना, ये तो गलत बात है। चलो सभी को यहाँ से पहले हटाते हैं और स्पाइडरमैन को जल्दी हॉस्पिटल को भेजते हैं। चलो पहले पीछे करते हैं ऑटो को। चलो साइकिल तो पीछे हो जाओ, वाह तुम्हारी भी चोट लग जाएगी। चलो एक्सीडेंट हुआ, वाह ऑटो निकलो। वाह अरे वाह देखो, चलो कितने सुंदर। ट्रक को नीचे करते हैं, देख वाह। चलो चलो, तुम पीछे हो जाओ। वाह देखो स्पाइडरमैन मदद करने के लिए देखो आ गया है सभी लोग, तो टेंशन मत लो। ये ट्रैक्टर, वाह चलो तुम बस जल्दी से आओ यहाँ स्पाइडरमैन के लिए। चलो लोडिंग करते हैं इसको बराबर। चलो इसको डॉक्टर के यहाँ देखते हैं। कितना मनोरंजन हो रहा है, वाह देखो। अब चलो इसको हॉस्पिटल भेज देते हैं। वाह नो, मेरे बच्चे वेरी नाइस। वाह चला गया ट्रैक्टर। अरे जैसे भी तुम यहाँ से निकलो फटाफट, वो भागो मार डालेगा तुम्हें। वाह चलो बच्चों तुम भी उठ जाओ, रो रहा है तुम। ओहो, अरे इधर देखो, इधर कार को टक्कर हुआ था, कार भी टकरा गया था। चलो कार पलटी हो गया। चलो इधर जैसे भी बुलाते हैं, बात करते हैं फटाफट। वाह ना, चलो आ गया जैसे भी। चलो जैसे भी इसे उठाओ। अरे वाह देखो कितना सुंदर। चलो वाह तुम चले जाओ इधर। वाह इधर देखो जैसे भी घूमो। चलो कितने बढ़िया हो। ओहो चलो कितने सुंदर, कितना बढ़िया, कितना मजा आ रहा है बच्चों।